लेता है तो हम उस बंदे को ही गलत समझने लगते हैं। असल में वो बंदा गलत नहीं है, उसमें बायोलॉजिकल इशू है। सिंपल होता है इसे कि जब हम सो रहे होते हैं तो हमारे टंग के मसल्स, हमारे थ्रोट के मसल्स और हमारी सॉफ्ट पैलेट के मसल्स वो रिलैक्स हो जाते हैं, और जब वो मसल्स रिलैक्स होते हैं तब हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो है ना वो ब्लॉक हो जाती है। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट उन मसल्स के रिलैक्स होने की वजह से ब्लॉक हो जाती है, और हम जब स्लीपिंग में ब्रीथ आउट ब्रीथ इन कर रहे होते हैं तो हवा की एक्सचेंज में इशू होता है, और जब ब्रीथ आउट करते हैं तो वो मसल्स से टकरा कर हवा बाहर निकलती है, और मसल्स में क्या होता है, एक कंपन पैदा होती है, एक आवाज़ पैदा होती है, और उस आवाज़ को हम खराटे कहते हैं। ये बायोलॉजिकल इशू ही है, मोरल इशू नहीं है। होता है ऐसे कि एक तो हम जब ऐसे लेट कर सोते हैं तब ये मसल्स होते हैं ज़्यादा रिलैक्स होते हैं और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को बंद कर देते हैं। कभी कभी नज़ले ज़ुकाम हो जाता है तब भी हमें खराटे आना शुरू हो जाते हैं। कभी कभी दूसरे इश्यूज भी हैं, बायोलॉजिकल इश्यूज दूसरे हो सकते हैं। यहाँ टॉन्सिल्स होते हैं, वो टॉन्सिल्स अगर स्वेल कर गए हैं तब भी हमें खराटे आना स्टार्ट हो जाते हैं। और खराटे आते तो हैं, ठीक है, लेकिन इशू ये खराटे से निजात कैसे हासिल करें। अगर खराटे आ रहे हैं तो पहले तो ये पता होना चाहिए खराटे क्यों आते हैं, कैसे आते हैं। एक तो मेन रीज़न होता है हम इसे लेट कर बैक पे सोते हैं तब खराटे आते हैं, और उसका सॉल्यूशन भी सिंपल ये, हम खराटे बदलें, हम साइड पे सोएं। और दूसरा, अगर हमें नज़ला ज़ुकाम है तब खराटे आ रहे हैं तो हम भांप लें, गर्म मॉइस्चर वगैरह लेंगे, नोज़ से नोज़ क्लियर हो जाएगा, खराटे नहीं आएंगे। कभी कभी क्रिटिकल इश्यूज भी हो जाते हैं। एक प्रॉब्लम है जिसको कहते हैं स्लीप एपनिया। उसमें क्या होता है कि जो मसल्स इतने रिलैक्स होते हैं कि ब्रीदिंग करने में भी इशू हो जाता है, ब्रीथ भी सही तरीके से नहीं कर सकते। ये क्रिटिकल सिचुएशन है, डॉक्टर से सजेस्ट करना चाहिए। और खराटे अगर टॉन्सिल्स सूजे हुए हैं और टॉन्सिल्स सॉइल हुए हैं तभी हमें डॉक्टर से ही रिव्यू करना चाहिए। नॉर्मल खराटे हो रहे हैं, बस खराटे बदलें, काफ़ी है।